Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah. Assalamu alaikum warahmatullah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. گزشتہ خطبے میں میں نے بیان کیا تھا کہ مرتدین یا منافقین کا قصہ ختم ہو یمامہ کے جو تعلق میں تھا اور مسلمہ کذاب اور اس کے ساتھیوں کا جو قصہ تھا وہ گزشتہ خطبہ میں ختم ہوا تھا. مرتدین جنہوں نے ہتھیار اٹھائے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے زمانے میں ان کا بھی ذکر چل رہا ہے. جیسا کہ میں نے پہلے بیان کیا تھا یہ کئی مہمات تھیں. مہم پہلی جو تھی وہ تو بیان ہوئی, کافی لمبی تھی. جو بقیہ دس مہمات ہیں ان میں سے دو اور تین کے ذکر میں یہ آتا ہے کہ حذیفہ اور حضرت ارفجا کے ذریعے سے یہ مہم سر کی گئی جو عمان کے مرتد باغیوں کے خلاف مہم تھی. عمان بحرین کے قریب یمن کا ایک شہر ہے. عمان خلیج فارس اور بحر عرب کے درمیان واقع ہے جس میں ان دنوں آج کے متحدہ عرب امارات کے مشرقی علاقے بھی شامل تھے. یہاں بت پرست قبیلہ آزد اور دیگر قبائل آباد تھے جو مجوسی تھے. مسقط, سوہار اور دبا یہاں کے ساحلی شہر تھے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک میں عمان ایرانیوں کی عملداری میں شامل تھا اور ان کی طرف سے جعفر نامی شخص عامل مقرر تھا. اس علاقے میں مجوسی مذہب پھیلا ہوا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 8 ہجری میں حضرت ابو زید انصاری کو تبلیغ اسلام کی غرض سے اور حضرت عمر بن عاص کو یہاں کے دو رئیس بھائیوں جعفر بن جلندے اور عباد بن جلندے کے نام خط دے کر بھیجا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خط کا مضمون یہ تھا, بسم اللہ الرحمن الرحیم, یہ خط محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول کی طرف سے جعفر اور عباد بسران جلندہ کی طرف ہے. سلامتی ہو اس پر جس نے ہدایت کی پیروی کی. میں تمہیں اسلام لانے کی دعوت دیتا ہوں, تم اسلام قبول کر لو, محفوظ رہو گے. میں اللہ کا رسول ہوں اور ساری دنیا کی طرف بھیجا گیا ہوں تاکہ ہر اس شخص کو ڈراؤں جو زندہ ہے اور کافروں پر اتمام حجت کروں. اگر تم اسلام لے آؤ گے تو میں تمہیں بدستور وہاں کا حاکم رہنے دوں گا, اور اگر اسلام قبول کرنے سے انکار کرو گے تو تمہاری ریاست تم سے چھن جائے گی. بعض روایات کے مطابق کافی دن کی بحث کے بعد ان بھائیوں نے اسلام قبول کیا, اور ایک روایت کے مطابق عمان کے حاکم جعفر نے کہا, مجھے اسلام لانے میں تو کوئی عذر نہیں, لیکن یہ ڈر ہے کہ اگر میں نے یہاں سے زکوٰۃ اکٹھی کر کے مدینہ بھیجی تو میری قوم مجھ سے بگڑ جائے گی. اس پر حضرت عمر بن عاص نے اس کو پیشکش کی کہ اس علاقے سے زکوٰۃ کا جو مال وصول ہوگا وہ اسی علاقے کے غربا پر خرچ کر دیا جائے گا. چنانچہ اس نے اسلام قبول کر لیا. حضرت عمر یہاں دو سال تک مقیم رہے اور لوگوں کو تبلیغ اسلام کرتے رہے. آپ کی اس کامیاب تبلیغی مسائی سے
उस इलाके के अक्सर लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया। जब आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हुई और अरब के चारों तरफ इर्तदाद और बगावत फैल गई तो हज़रत अबू बकर ने हज़रत अमर बिन आस को ओमान से मदीना तलब फरमा लिया। दूसरी तरफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद लकीद बिन मालिक अज़दी उनमें उठा, जिसका लकब ज़ू ताज था, और ये दौरे जाहिलियत में शाह ओमान जुलंदे के हमपल्ला समझा जाता था। जुलंदे ओमान के बादशाहों का लकब था। बहरहाल उसने नबूवत का दावा कर दिया और ओमान के जाहिलों ने उसकी पैरवी की। ये ओमान पर काबिज हो गया और जैफ़र और उसके भाई अब्बाद को पहाड़ों में पनाह लेनी पड़ी, और जैफ़र ने हज़रत अबू बकर को इस सारी सूरत हाल से बाखबर किया और मदद तलब की। हज़रत अबू बकर ने उनके पास दो अमीर भेजे, एक हुज़ैफ़ा बिन मैसन गलफानी हमयरी को ओमान की तरफ और दूसरे अरफजा बिन हरसमा बारकी यज़दी को बारा की तरफ, और हुक्म दिया कि वो दोनों साथ साथ सफ़र करें और जंग का आगाज़ ओमान से करें। महरा यमन के कबीले का नाम था, और हुक्म दिया कि जब ओमान में जंग हो तो हुज़ैफ़ा कायद होंगे, और जब महरा में जंग हो तो हुज़ैफ़ा से फसलारी के फ़राइज़ सर अंजाम देंगे। हज़रत हुज़ैफ़ा और हज़रत अरफ़जा का तारुफ़ यह है, तारीख़ी तबरी में हज़रत हुज़ैफ़ा का नाम हुज़ैफ़ा बिन मैसन गलफ़ानी बयान हुआ है, जबकि सहाबा के हालात पर मुश्तमिल किताब में इनका नाम हुज़ैफ़ा कलानी बयान हुआ है। आप हज़रत अबू बकर की वफ़ात तक ओमान के वाली रहे। सहाबा के हालात पर मुश्तमिल कुतुब में हज़रत अरफ़जा का मुकम्मल नाम अरफ़जा बिन हुज़ैमा बयान हुआ है। अल्लामा इब्ने असीर के नज़दीक इनके वालिद का नाम हरसमा था। यह दुश्मन के ख़िलाफ़ जंगी चालों के लिए मशहूर थे। हज़रत अबू बकर ने इन दोनों की मदद के लिए हज़रत इकरमा बिन अबू जहल को रवाना किया। इससे पहले जंग यमामा की तफसीलात में मुसलमा कज़ाब के ज़िक्र में ये बयान हो चुका है कि जब हज़रत अबू बकर ने हज़रत इकरमा को फितना इर्तदाद और बगावत का मुकाबला करने के लिए भेजा और शराबील बिन हसना को उनकी मदद के लिए रवाना किया, तो इकरमा को हुक्म दिया था कि वह शराबील के आने से पहले हमला नहीं करेंगे, लेकिन उन्होंने इसका इंतज़ार किए बगैर हमला कर दिया, जिसके नतीजे में उन्हें शिकस्त खाना पड़ी, जिस पर हज़रत अबू बकर उनसे नाराज़ हुए और उन्हें ओमान की तरफ जाने का हुक्म दिया। हज़रत अबू बकर के हुक्म के मुताबिक इकरमा अपनी फ़ौज के साथ ओमान की तरफ अरफजा और हुज़ैफ़ा के पीछे पीछे रवाना हुए, और कबल इसके कि वो दोनों ओमान पहुँचते, इकरमा ओमान के करीब एक मुकाम रिजाम में इन दोनों से जा मिले और उन्होंने जैफ़र और उसके भाई अब्बाद के पास अपना पैगाम भेज दिए। तारीख़ की बात कुतुब जैसे कामिल इब्ने असीर में इसका नाम एयाज़ बयान किया जाता है। रिजाम ओमान में एक तवील पहाड़ी सिलसिला है। बहरहाल मुसलमान लश्कर के सरदारों के पैगाम मिलने के बाद जैफ़र और अब्बाद अपनी अपनी क़याम गाहों से निकले, जो पहले छुप गए थे उस मुर्तद के नबी के ऐलान होने के बाद, जिसने फ़ौज अपनी बना ली थी, उसकी ताकत ज़्यादा हो गई थी। तो बहरहाल ये अपनी क़याम गाहों से निकले और उन्होंने सुहार में आकर पड़ाव किया, और हुज़ैफ़ा अरफजा और इकरमा को कहला भेजा कि आप सब हमारे पास आ जाएँ। सुहार जो है ये भी ओमान में पहाड़ से मुतसिल एक कस्बा है, इसके बारे में आता है ओमान का एक बाज़ार जो रजब के शुरू में 5 रातों तक लगता था। यहाँ चुनाचे मुसलमानों का लश्कर सुहार में जमा हो गया और मुतसिल इलाके को मुर्तदीन से पाक कर दिया। उधर लकीद बिन मालिक को इस्लामी लश्कर के पहुँचने की खबर मिली तो वो अपनी फ़ौज लेकर मुकाबले के लिए निकला,
और दबा के मुकाम पर फिरोकश हुआ। उसने औरतों, बच्चों और मालो मता को अपने पीछे रखा ताकि उसे जंग में तकवीत मिले। दबा भी इस इलाके का शहर था और तजारती मंडी थी। मुसलमान उमरा ने लकीत के साथी सरदारों को खतूत लिखे और इसकी इब्तदा उन्होंने कबीला बनु जुज़ैद के रईस से की। इनके जवाब में उन सरदारों ने भी मुसलमान उमरा को खतूत लिखे। इस मुरासलत के नतीजा ये हुआ कि ये सब सरदार लकीत से अलहदा हो गए और मुसलमानों के साथ आ मिले। इसी जगह यानी दबा के मुकाम पर लकीत की फ़ौज के साथ फिर घमसान की जंग हुई। इब्तदा में लकीत का पल्ला भारी रहा और करीब था कि मुसलमानों को शिकस्त हो जाती, लेकिन अल्लाह ताला ने अपने लुत्फ करम से एहसान फरमाया और इस नाजुक घड़ी में मदद नाजर फरमाई। बहरैन के मुख्तलिफ कबाइल और बनू अब्दुल कैस की तरफ से भारी कुमक पहुँच गई, जिससे उनकी कुव्वत में और ताकत में इजाफा हो गया और उन्होंने आगे बढ़कर लकीत की फ़ौज पर शदीद हमला कर दिया, जिससे लकीत की फ़ौज के पांव उखड़ गए और वह भाग खड़े हुए। मुसलमानों ने उनका पीछा किया और 10,000 मुकातलीन को तह तह किया और बच्चों और औरतों को कैद कर लिया, मालो बाजार पर कब्ज़ा कर लिया और इसका खुमस अरफजा के हाथ हज़रत बकर की खिदमत में रवाना कर दिया। इस तरह ओमान में भी इस फितने का खात्मा हो गया और मुसलमानों की हुकूमत पायदार बुनियादों पर कायम हो गई। जंग के बाद हुज़ैफ़ा ने ओमान ही में सुकूनत अख्तियार कर ली और यहाँ के हालात की दुरुस्ती और अमन अमान कायम करने में मसरूफ़ हो गए। अरफजा तो जैसा कि जिक्र हुआ माल गनीमत लेकर मदीना चले गए और हज़रत इकरमा अपने लश्कर लेकर महरा की बगावत का सदबाब करने के लिए रवाना हो गए। हज़रत इकरमा की मुर्तद बागियों के ख़िलाफ़ मुहिमात के बारे में आता है कि हज़रत अबू बकर ने एक झंडा हज़रत इकरमा को दिया था और इनको मुसैलमा के मुकाबले का हुक्म दिया था। हज़रत अबू बकर ने इकरमा को मुसैलमा के मुकाबले के लिए यमामा की तरफ रवाना किया और उनके पीछे हज़रत शराबील बिन हसना को भी यमामा भेजा था। हज़रत अबू बकर ने इन दोनों के लिए यमामा का नाम लिया। अलबत्ता इकरमा से फरमाया कि जब तक शराबील ना पहुँच जाएँ हमला नहीं करना, लेकिन इकरमा ने जल्दी की जैसा कि पहले जिक्र हो चुका है, और बग़ैर शराबील के आने से पहले आगे बढ़कर हमला कर दिया और मुसलमान ने उनको पीछे धकेल दिया। शिकस्त खाकर वो पीछे हट गए। शराबील बिन हसना को जब वाक़े की इत्तला मिली तो वो जहाँ थे वहीं ठहर गए। हज़रत अबू बकर ने शराबील को लिखा कि तुम यमामा के करीब ही मुकीम रहो यहाँ तक कि तुम्हें मेरा दूसरा हुक्म मौसूल हो। और हज़रत अबू बकर ने हज़रत इकरमा को ये लिखा कि अब मैं अब तुम्हारी शक्ल नहीं देखूँगा, पहले भी बयान हो चुका है, और ना ही तुम्हारी कोई बात सुनूँगा, मगर बाद इसके कि तुम कोई कारहाय नुमायाँ सर अंजाम दो, गैर मामूली काम करके दिखाओ, फिर ठीक है, फिर मेरे पास आना। फिर आपने फरमाया कि तुम ओमान जाओ और अहले ओमान से लड़ो और हुज़ैफ़ा और अरफजा की मदद करो। बहरहाल ओमान जैसा कि बयान हो चुका है कि खलीज फारस का हिस्सा था, जिसमें उन दिनों आज के मुतहदा अरब अमारात के मशरक़ी इलाके भी शामिल थे। यहाँ बुतपरस्त कबीला अज़द और दीगर कबाइल आबाद थे जो मजूसी थे। मस्कत, सोहार और दबा यहाँ के साहली शहर थे। आपने ये भी फरमाया कि तुम्हें हर एक शख्स अपने घुड़सवारों का सरदार रहेगा, अलबत्ता जब तक तुम लोग हुज़ैफ़ा के ज़ेर निगरानी इलाके में रहोगे वो तुम सब के अमीर होंगे। जब तुम लोग फारग हो जाओ तो
तो फिर महरा चले जाना, फिर वहाँ से यमन चले जाना, यहाँ तक यमन और हज़र मौत की कार्रवाइयों में महाजिर बिन अबू उमैया के साथ रहना, और ओमान और यमन के दरमियान जिन लोगों ने इर्तदाद इख्तियार किया है उनकी सरकूबी करना, और मुझे जंग में तुम्हारे कारहाए नुमायाँ की खबर पहुँचती रहे। यह तो अबू बकर ने इरशाद फरमाया। बहरहाल इकरमा की रवानगी से कबल हज़रत अबू बकर की हिदायत के मुताबिक हुज़ैफ़ा बिन मेसन गलफानी और ओमान और अरफजा बारकी महरा के मुर्तदीन से लड़ने के लिए रवाना हो चुके थे। हज़रत अबू बकर के हुक्म के मुताबिक इकरमा अपनी फ़ौज के साथ अरफजा और हुज़ैफ़ा के पीछे पीछे रवाना हुए, और कबल इसके के दोनों ओमान पहुँचते इकरमा उनसे जा मिले। इससे कबल हज़रत अबू बकर ने इन दोनों को यह तकदी हुक्म दे दिया था कि ओमान से फारग होने के बाद वो इकरमा की राय पर अमल करें, चाहे वो उनको अपने साथ ले लें या ओमान में ठहरने का हुक्म दें। बहरहाल फिर जैसा कि जिक्र हो चुका है, जब ये तीनों अमीर ओमान के करीब एक मुकाम रिजाम में बाम जा मिले तो उन्होंने जैफर और अबाद के पास अपने प्याम पर भेजे, और दूसरी तरफ जब लकीत को इसकी फ़ौज उनकी फ़ौज की आने की खबर हुई तो उसने अपनी जमातों को इकट्ठा किया और दबाव में आकर पड़ाव डाला। जैफर और अबाद भी अपनी अपनी क्याम गाँव से निकले, उन्होंने सहार में आकर पड़ाव किया। हुज़ैफ़ा अरफजा और इकरमा को कहला भेजा कि आप सब हमारे पास आ जाएं। चुनाचे जैसा कि जिक्र हुआ है वो सब इन दोनों के पास सुहार में जमा हो गए और अपने मुतसिला इलाके को मुर्तदीन से पाक कर दिया, यहाँ तक कि अपने कुर्ब जवार में सब लोगों से सुलह हो गई। नीज़ इन उमरा ने लकीद के साथी सरदारों को खतूत लिखे, उन्होंने बनू जुदैद के रईस से इब्तदा की। इसके जवाब में सरदारों ने भी मुसलमानों को खतूत लिखे। जैसा कि जिक्र हुआ है इस नतीजे में सरदार लकीद से अलहदा हो गए। उसके बाद लकीद के लश्कर के साथ मुसलमानों की शदीद लड़ाई हुई, और इसकी तफसील पहले आ चुकी है। इस मार्के के बाद इकरमा और हुज़ैफ़ा इस राय पर मुतफिक हुए कि हुज़ैफ़ा ओमान में ही क़याम करें और मामलात को सुलझाएं और लोगों को अमन दिलाएं, और हज़रत इकरमा मुसलमानों की बड़ी फ़ौज के साथ दूसरे मुशरिकीन की सरकूबी के लिए आगे बढ़ गए। उन्होंने महरा से अपनी जंगी कार्रवाई की इब्तिदा की। हज़रत इकरमा की महरा कबीला की तरफ पेशकदमी के बारे में आता है कि ओमान के मुर्तदीन की सरकूबी से फारग होने के बाद इकरमा अपने लश्कर के हमराह नजद के इलाके महरा कबीला की तरफ रवाना हो गए। लिखा है कि उन्होंने अहले ओमान और ओमान के इर्द गिर्द के लोगों से अपनी इस मुहिम के लिए मदद तलब की। वो चलते रहे जहाँ तक कि महरा कबीले के इलाके में पहुँच गए। उनके साथ मुख्तलिफ़ कबाइल के लोग थे, यहाँ तक कि इकरमा ने महरा कबीले और उसके मुज़ाफ़ाती इलाकों में लड़ाई कर दी। इनके मुकाबले के लिए महरा के लोग दो ग्रोहों में तकसीम थे। एक ग्रोह बमुकाम जरूत में एक शख्स शिखरीत की सरकर्दगी मोर्जादान था, दूसरा ग्रोह नजद में बनू महारिब के एक शख्स मुसब्बा की सरकर्दगी में था। दरअसल तमाम महरा इसी लश्कर के सरदार के ताबे था सवाए शिखरीत और उसकी जमीयत के। ये दोनों सरदार एक दूसरे के मुखालिफ थे और एक दूसरे को अपनी तरफ बुलाते थे, और इन दोनों फ़ौजों में से हर एक ये चाहता था कि इनके सरदार को ही कामयाबी हासिल हो। यही वो बात थी जिसके ज़रिए से अल्लाह ताला ने मुसलमानों की मदद की और उनको इनके दुश्मनों के ख़िलाफ़ मजबूत किया और दुश्मनों को कमज़ोर कर दिया। जब इकरमा ने शिखरीत
कि हमरा थोड़ी तादाद में लोग देखे तो उन्होंने उसे इस्लाम की तरफ रजू करने की दावत दी। पहले मुसलमान था, दोबारा मुसलमान हो जाओ और मुसलमानों से जंग ना करो। चुनाचे इस इब्तदाई तहरीक पर ही शिखरीत ने उनकी दावत को कबूल कर लिया और इस तरह अल्लाह ने मुसब्बा को कमज़ोर कर दिया। फिर इकरमा ने मुसब्बा की तरफ पैगंबर भेजा और उसे इस्लाम की तरफ वापस आने और कुफर से लौटने की दावत दी, मगर उसके साथ लोगों की जो कसीर तादाद थी उसने उस कसरत ने उसको धोखा दिया। शिखरीत के इस्लाम लाने की वजह से मुसब्बा में दूरी मज़ीद बढ़ गई, मुसब्बा और शिखरीत की। बहरहाल इकरमा ने उसकी तरफ पेशकदमी की और शिखरीत भी आपके साथ था। इन दोनों का नजद में मुसब्बा के साथ मुकाबला हुआ और उन्होंने यहाँ दबाव से भी ज़्यादा शदीद जंग की। अल्लाह ने मुर्तद बागियों के लश्कर को शिकस्त दी और उनका सरदार मारा गया। मुसलमानों ने भागने वालों का ताकुब किया और उनमें से बहुत सी तादाद को कत्ल किया और बकसरत कैदी बनाए गए और माल गनीमत में 2000 की तादाद में उमदा नस्ल की ऊँटियाँ भी मुसलमानों के हाथ आईं। हज़रत इकरमा ने माल गनीमत को 5 हिस्सों में तकसीम किया और शिखरीत को खुमस के साथ हज़रत अबू बकर की तरफ रवाना कर दिया। बाकी 4 हिस्से उन्होंने मुसलमानों में तकसीम कर दिए। इस तरह इकरमा का लश्कर सवारियों और मालो मता और साजो सामान की वजह से मज़ीद ताकतवर हो गया। हज़रत इकरमा ने वहीं क़याम करके इस इलाके के तमाम लोगों को जमा किया और उन सब ने इस्लाम कबूल कर लिया। हज़रत इकरमा ने इस फतह की खुशखबरी साहिब नामी एक शख्स के ज़रिए हज़रत अबू बकर की खिदमत में पहुँचाई। फिर हज़रत इकरमा की यमन की तरफ पेशकदमी का जिक्र है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने अपने ख़त में, जिसका तज़किरा पहले हो चुका है, हज़रत इकरमा को हदायत दी थी कि मारा के पास यमन चले जाना और यमन और हज़रत मौत की कार्रवाइयों में हज़रत मुहाजिर बिन अबू उमैया के साथ रहना, और ओमान और यमन के दरमियान जिन लोगों ने इर्तदाद इख्तियार किया है उनकी सरगोभी करना। चुनाचे हज़रत इकरमा ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के इरशाद की तामील में मारा से निकल कर यमन की तरफ पेशकदमी की, यहाँ तक कि अबियन जा पहुँचे। अबियन भी यमन की एक बस्ती है। इनके साथ एक बहुत बड़ा लश्कर था जिसमें कबीला महारा और दूसरे कबाइल के बहुत से लोग शामिल थे। हज़रत इकरमा ने अपना मुकम्मल क़याम जनूबी यमन में ही रखा और वहाँ नखा और हमियर के कबाइल की सरकूबी में मशहूर रहे और शुमाली यमन की तरफ बढ़ने की नौबत ही ना आई। हज़रत इकरमा ने कबीला नखा के मफरूर लोगों को पकड़ लेने के बाद इस कबीले के लोगों को जमा किया और इनसे पूछा कि तुम लोगों की इस्लाम के बारे में क्या राय है। तो उन्होंने कहा कि जाहिलियत के ज़माने में भी हम अहले मज़हब थे, मज़हब से हमें लगाव था, हम अरब एक दूसरे पर चढ़ाई नहीं करते थे, तो हमारा उस वक्त क्या हाल होगा जब हम उस दीन में दाखिल हो जाएं जिसकी फजीलत से हम वाकिफ़ हो चुके हैं और उसकी मोहब्बत हमारे दिलों में दाखिल हो चुकी है, यानी इस्लाम की मोहब्बत हमारे दिलों में अब दाखिल हो चुकी है। हज़रत इकरमा ने जब उनके बारे में तहकीकात की कि दिल से ये कह रहे हैं या सिर्फ जान बचाने के लिए, तो मालूम हुआ कि मामला वैसा ही है जैसा कि उन्होंने बयान किया था, वो हकीकत में सही बयान दे रहे थे। उनके अवाम व दस्तूर इस्लाम पर साबित कदम रहे, अलबत्ता उनके खवास में से जो मुर्तद हो गए थे वो भाग गए। इस तरह हज़रत इकरमा ने नखा और हमियर कबाइल को इर्तदाद के इल्ज़ाम से बरी करार दिया और वो उनको जमा करने के लिए वहीं मुकीम रहे। अबियन में हज़रत इकरमा की इकामत से अस्वद अंसी की बाकी मानदा जमात पर गहरा असर पड़ा, जिसकी क़ियादत कैस बिन मकशू और अमर बिन वादी करीब कर रहे थे। सना से भागने के बाद कैस सना के मबैन चक्र काटता रहा और अमर बिन वादी करीब अस्वद अंसी की लहज में मौजूद पार्टी में शामिल हुआ था। लेकिन जब हज़रत इकरमा अबियन पहुँचे
तो दोनों यानी कैस और अमर बिन मादी करीब आपसे किताल के लिए इकट्ठे हो गए, जंग के लिए तैयार हो गए, लेकिन जल्द ही दोनों में इख्तलाफ हुआ और एक दूसरे से जुदा हो गए। इस तरह हज़रत इकरमा के मशरिक़ की तरफ से आने ने लहज में मौजूद मुर्तदीन की जमातों के खात्मे में अहम किरदार अदा किया। यमन के साथ ही किंदा कबीला आबाद था जो हज़र मौत के इलाके में था। इस इलाके के आमिल हज़रत ज़ियाद बिन लबीद थे। उन्होंने ज़कात के बारे में सख्ती की तो उनके ख़िलाफ़ बगावत बरपा हो गई। चुनाचे हज़रत इकरमा और हज़रत महाजिर बिन अबू उमैया दोनों उनकी मदद के लिए पहुँचे। उसकी तफसील जो है वो हज़रत महाजिर बिन उमैया के ज़िमन में बयान हो जाएंगी। बहरहाल जब हज़रत इकरमा ने मुर्तदीन से मुहिमात के बाद मदीना लौटने की तैयारी शुरू कर दी तो इनके हमरा नुमान बिन जॉन की बेटी भी थी जिसे उन्होंने मैदान जंग में शादी कर ली थी। अगरचे उन्हें इल्म था कि इससे पहले उम्मे तमीम और मुजाह की बेटी से शादी कर लेने के बायस हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हो हज़रत खालिद बिन वलीद पर सख्त नाराज़ हुए थे, इसका जिक्र पहले तफसीली हो चुका है गुज़श्ता खुतबे में, लेकिन उन्होंने इसके बावजूद से शादी कर ली हज़रत इकरमा ने। इस पर हज़रत इकरमा की फ़ौज के कई अफराद ने उनसे अलहदगी अख्तियार कर ली। ये मामला हज़रत महाजर के सामने पेश किया गया मगर वो भी कोई फ़ैसला ना कर सके और ये तमाम हालात हज़रत अबू बकर सिद्दीक की खिदमत में लिखकर इनसे राय दरियाफ्त की। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हो ने तारीफ़ फरमाया कि इकरमा ने शादी करके कोई नामुनासिब काम नहीं किया। जो नाराज़ लोग थे, बाज़ लोगों के नज़दीक वो उनकी बहरहाल तसल्ली हो गई, लेकिन बाज़ लोगों की नाराज़गी का पस मंज़र ये था। यह भी बयान किया जाता है कि कुछ लोग जो नाराज़ हुए थे हज़रत इकरमा से, उनकी नाराज़गी का पस मंज़र ये था कि नुमान बिन जॉन ने एक मरतबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर होकर दरख्वास्त की थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी बेटी को अपने अक़्दे ज़ौजियत में कबूल फरमा लें, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकार फरमा दिया और उसकी बेटी को उसके वालिद के साथ ही वापस रवाना कर दिया। चूँकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस लड़की को रद्द कर चुके थे, इसलिए हज़रत इकरमा की फ़ौज के एक हिस्से का ख्याल था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उसवा हसना पर अमल करते हुए हज़रत इकरमा को भी इस लड़की से शादी नहीं करनी चाहिए थी, लेकिन हज़रत अबू बकर सिद्दीक ये दलील तस्लीम नहीं करते। हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने यह दलील तस्लीम नहीं की, उन्होंने कहा यह बिल्कुल गलत है और हज़रत इकरमा की शादी को जायज़ करार दिया। हज़रत इकरमा अपनी बीवी के हमराह मदीना वापस आ गए और लश्कर का वो हिस्सा भी जो इनसे खफा होकर लैदा हो गया था वो दोबारा इनसे आप मिला। अस्मा बिन नुमान बिन जॉन जो लड़की का जिक्र है उसका मुख्तसर तारुफ यह है, हज़रत इकरमा ने जिस खातून से शादी की थी बुखारी और दीगर कुतुब हदीस में उसकी बाबत रवायात मशहूर हैं। इस खातून का निकाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुआ था, ताहम रुख्सती से कबल ही इससे ऐसी हरकत सरज़द हुई कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस खातून को वापस उसके कबीले में भिजवा दिया। इनके नाम समेत वाक़ियात में बहुत इख्तलाफ भी है। बाद में इनकी शादी हज़रत महाजर बिन उमैया बिन अबी उमैया से बयान की है। बहरहाल इस वाक़िया की तफसीलात का जिक्र करते हुए हज़रत मुस्लिम माऊद इतना उन्होंने बयान फरमाया है कि जब अरब फतह हुआ और इस्लाम फैलने लगा तो किंदा कबीला की एक औरत जिसका नाम अस्मा या उमैमा था और वो जौनिया या बिनतुल जौन भी कहलाती थी, उसका भाई लुकमान रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अपनी कौम की तरफ से बतौर वफद हाज़िर हुआ और इस मौके पर उसने ये भी ख्वाहिश की कि अपनी हमशीरा की शादी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कर दे और बिल मुशाफा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त भी कर दी
कि मेरी हमशीरा जो पहले एक रिश्तेदार से ब्याही हुई थी अब बेवा है, नहायत खूबसूरत और लायक है, आप उसे शादी कर लें। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चूँकि कबाइल अरब का इतिहाद मंजूर था, आपने उसकी दावत मंजूर कर ली और फरमाया 12.5 औकिया पर चांदी पर निकाह पढ़ दिया जाए। उसने कहा, या रसूलुल्लाह, हम मोअज़्ज़ज़ लोग हैं, महर थोड़ा है। आपने फरमाया, इससे ज़्यादा मैंने अपनी किसी बीवी या लड़की का महर नहीं बांधा। जब उसने रजामंदी का इजहार कर दिया तो निकाह पढ़ा गया और उसने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की कि किसी आदमी को भेजकर अपनी बीवी मंगवा लीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू उसैद को इस काम पर मुकर्रर किया। वो वहाँ तशरीफ़ ले गए। जौनिया ने उनको अपने घर बुलाया तो हज़रत उसैद ने कहा कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों पर हिजाब नाजिल हो चुका है। इस पर उसने दूसरी हदायत दरियाफ्त की जो आपने बता दी और ऊँट पर बिठा कर मदीना ले आए और एक मकान में जिसके गिर्द खजूरों का दरख्त भी था लाकर उतारा। उसके साथ उसकी दाया भी उसके रिश्तेदारों ने रवाना की। हज़रत मुस्लिम मौऊद लिखते हैं कि जिस तरह हमारे मुल्क में भी एक अमीर लोग जो हैं एक बेतकल्लुफ नौकर साज कर देते हैं ताकि उसे किसी किस्म की तकलीफ़ ना हो लड़की को। चूँकि ये औरत हसीन मशहूर थी और यूँ भी औरतों को दुल्हन देखने का शौक़ होता है, मदीना की औरतें उसको देखने गईं और इस औरत के बयान के मुताबिक किसी औरत ने उसको सिखा दिया कि रो पहले दिन ही डाला जाता है। जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेरे पास आएँ तो कह देना कि मैं आपसे अल्लाह की पनाह मांगती हूँ। इस पर वो तेरे से ज़्यादा गर्विदा हो जाएंगे। अगर ये बात इस औरत की बनाई हुई नहीं है, यानी जिसकी शादी थी, तो कुछ ताज्जुब नहीं। मुस्लिम मौऊद लिखते हैं कि कोई ताज्जुब नहीं कि किसी मुनाफिक ने अपनी बीवी या और किसी रिश्तेदार के ज़रिए ये शरारत की हो, इस तरह का फ़िक्रा कहलवाना। गरज जब उसकी आमद की इतला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिली तो आप उस घर की तरफ तशरीफ़ ले गए जो उसके लिए मुकर्रर किया गया था। अहादीस में लिखा है कि इसका तर्जमा यह है कि जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पास तशरीफ़ लाए तो आपने उसे फरमाया कि तू अपना नफ्स मुझे हिबा कर दे। उसने जवाब दिया, क्या मलिका भी अपने आप को आम आदमियों के सुपुर्द किया करती है? नऊज़ु बिल्लाह, अपने आप को बड़ा ज़ाहिर किया। अबू उसैद कहते हैं कि इस पर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस ख्याल से कि अजनबियत की वजह से घबरा रही है, उसे तसल्ली देने के लिए उस पर अपना हाथ रखा। आपने अपना हाथ अभी रखा ही था कि उसने ये नहायत ही गंदा और नामकबूल फ़िक्रा कह दिया कि मैं तुझसे अल्लाह ताला की पनाह मांगती हूँ। क्योंकि नबी खुदा ताला का नाम सुनकर अदब की रूह से भर जाता है और उसकी अजमत का मतवाला होता है। उसके इस फिक्रे पर आपने फौरन फरमाया कि तूने एक बड़ी हस्ती का वास्ता दिया है और इसकी पनाह मांगी है जो बड़ा पनाह देने वाला है, इसलिए मैं तेरी दरख्वास्त को कबूल करता हूँ। चुनांचे आप उसी वक्त बाहर तशरीफ़ ले आए और फरमाया, ए अबू उसैद, उसे 2 चादरें दे दो और उसके घर वालों के पास पहुंचा दो। चुनाचे इसके बाद उसे महर के हिस्से के अलावा बतौर आसान 2 राज की चादरें देने का भी हुक्म दिया। सफ़ेद लंबी सूती चादरें थी बड़ी अच्छी, ताकि कुरान करीम का हुक्म वला तनसबुल फजला बैनकुम, पूरा हो जो ऐसी औरतों के मुतल्लिक है जिनको बिला सोबत तलाक दे दी जाए। और आपने उसे रुख्सत कर दिया और अबू उसैद ही उसको उसके घर पहुंचा आए। उसके कबीले के लोगों पर यह बात नहायत शाक गुजरी और उन्होंने उसको मलामत की, मगर वो यही जवाब देती रही कि ये मेरी बदबख्ती है। और बाज़ दफ़ा उसने ये भी कहा कि मुझे वरगलाया गया था और कहा गया था कि जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेरे पास आएँ तो तुम परे हट जाना और नफ़रत का इजहार करना, इस तरह उन पर तुम्हारा रोब कायम हो जाएगा। मालूम नहीं ये ही वजह हुई या कोई और, बहरहाल उसने नफ़रत का इजहार किया
اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس سے علیحدہ ہو گئے اور اسے رخصت کر دیے. یہ پہلے بھی بیان کر چکا ہوں میں صحابی کے ذکر میں, حضرت سید کے ذکر میں. بہرحال حضرت اکرمہ کندہ حضرت موت سے یمن اور مکہ کے راستے واپس ہوئے. جب آپ مدینہ پہنچے تو حضرت ابوبکر نے آپ کو حکم دیا کہ خالد بن سعید کی مدد کے لیے روانہ ہو جائیں. حضرت اکرمہ نے اپنی فوج کو, جس نے آپ کے ساتھ ارتداد کی جنگوں میں شرکت کی تھی, چھٹی دے دی تھی. حضرت ابوبکر نے ان کے بدلے دوسری فوج تیار کی, اس لیے چھٹی دے دی کہ اب تم لوگ تھک گئے ہو گئے, کافی بڑی مہمات کر کے آئے ہو. بہرحال حضرت ابوبکر نے دوسری فوج تیار کی اور انہیں حکم دیا کہ اکرمہ کے پرچم تلے شام کے لیے روانہ ہو جائیں. وہاں حضرت اکرمہ نے جو کارہائے نمایاں سر انجام دیے اور بڑی دلیری سے لڑتے ہوئے جامع شہادت جو نوش فرمایا, اس کی تفصیل انشاءاللہ شام کی مہمات میں بیان ہو جائے گی. پھر پانچویں مہم جو تھی, حضرت شرابیل بن حسنہ کی مرتد باغیوں کے خلاف مہم تھی. حضرت ابوبکر نے حضرت اکرمہ کو مسلمہ کی طرف یمامہ کے علاقے میں بھیجا اور ان کے پیچھے حضرت شرابیل بن حسنہ کو بھی یمامہ کی طرف روانہ فرمایا. حضرت شرابیل بن حسنہ کا تعارف مختصر یہ ہے کہ حضرت شرابیل بن حسنہ کے والد کا نام عبداللہ بن متعات اور والدہ کا نام حسنہ تھا. بعض لوگ انہیں کندی اور بعض تمیمی کہتے ہیں. شرابیل کے والد ان کے بچپن میں ہی فوت ہو گئے تھے اور یہ اپنی والدہ حسنہ کے نام پر شرابیل بن حسنہ کہلائے. حضرت شرابیل ابتدائی اسلام لانے والوں میں سے تھے. آپ نے اپنے بھائیوں کے ساتھ حبشہ کی طرف ہجرت کی اور جب حبشہ سے واپس آئے تو مدینہ میں آپ بنو زریق کے مکانوں میں قیام پذیر ہوئے. خلافت راشدہ میں بھی مشہور سپہ سالاروں میں سے ایک تھے. 18 ہجری میں 67 سال کی عمر میں تعاون امواس میں وفات پائی. بہرحال جیسا کہ ذکر ہو چکا ہے کہ اکرمہ نے حضرت ابوبکر کے حکم کے باوجود کہ حضرت شرابیل کے پہنچنے سے پہلے حملہ نہ کرنا, انہوں نے جلدی کی اور حضرت شرابیل کے آنے سے قبل ہی مسلمہ پر حملہ کر دیا تاکہ فتح کا سہرا انہی کے سر بندھے. تاہم مسلمہ نے ان کو پیچھے دھکیل دیا اور حضرت اکرمہ نے اس ناکامی کی اطلاع جب حضرت ابوبکر کو دی تو جیسا کہ پہلے ذکر ہو چکا ہے, حضرت ابوبکر نے انہیں تنبیہی خط لکھا اور فرمایا کہ یہ شکست کا داغ لے کر مدینہ نہ آنا, کہیں ان لوگوں میں بدلی نہ پھیل جائے, اور انہیں عمان کی طرف جانے کا حکم دیا. حضرت شرابیل بن حسنہ ابھی راستے ہی میں تھے کہ حضرت اکرمہ کی شکست کی خبر ان کو موصول ہوئی. انہوں نے پیش قدمی بند کر دی اور حضرت ابوبکر کو نئی ہدایت کے لیے مراسلہ بھیجا. حضرت ابوبکر نے ان کو لکھا کہ تم جہاں ہو وہیں ٹھہرے رہو. حضرت ابوبکر نے شرابیل کو لکھا کہ تم یمامہ کے قریب ہی مقیم رہو جہاں تک کہ تمہیں میرا دوسرا حکم موصول ہو, اور جس شخص یعنی مسلمہ کے مقابلے کے لیے تم کو بھیجا ہے سر دست اس کا مقابلہ نہ کرو. پھر جب حضرت ابوبکر صدیق نے حضرت خالد بن ولید کو یمامہ کی مہم پر مامور کیا تو حضرت شرابیل بن حسنہ کو حکم دیا کہ جب خالد بن ولید تم سے آ ملیں اور یمامہ کی مہم سے تم بخیر و خوبی فارغ ہو جاؤ تو قبیلہ قضاء کا رخ کرنا اور حضرت عمر بن عاص کے ساتھ ہو کر قضاء کے ان باغیوں کی خبر لینا جو اسلام لانے سے انکار کریں اور اس کی مخالفت پر کمر بستہ ہوں. تیرا انکار نہیں ہے بلکہ مخالفت بھی ہے. قضاء بھی عرب کا ایک مشہور قبیلہ تھا جو مدینہ سے 10 منزل پر وادی القرا سے آگے مدائن سالے کے مغرب میں آباد تھا. بہرحال حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ارشاد کے مطابق حضرت شرابیل اپنے لشکر سمیت رکے رہے, تاہم مسلمہ نے ان پر اپنے لشکر کے ساتھ چڑھائی کر دی. اس کا تذکرہ کرتے ہوئے ایک مصنف نے لکھا ہے
कि अभी हज़रत खालिद बिन वलीद यमामा के रास्ते ही में थे कि मुसलमा की फ़ौज ने हज़रत शराबील की फ़ौज से नबर्द आजमाई की और उसे पीछे धकेल दिया। कुछ मौरखीन ये लिखते हैं कि हज़रत शराबील ने भी वही गलती की जो इससे कबल उनके पेशरा हज़रत इकरमा कर चुके थे, यानी मुसलमा पर फतह याबी का मुकाम खुद हासिल करने के शौक़ में आगे बढ़े, लेकिन उन्हें भी शिकस्त खाकर पीछे हटना पड़ा। ताहम वाकया ऐसा नहीं है, बल्कि ख़ुद यमामा के लश्कर ने इस ख्याल से कि कहीं हज़रत शराबील हज़रत खालिद से मिलकर उन्हें नुकसान न पहुँचाएँ, आगे बढ़कर लश्कर पर हमला कर दिया मुसलमा के लश्कर ने, और शिकस्त देकर उन्हें पीछे हटाने में कामयाब रहा। दोनों में से कोई बात हुई हो, मगर वाकया यही है कि हज़रत शराबील अपने लश्कर लेकर पीछे हट गए। जब हज़रत खालिद बिन वलीद के पास पहुँचे और तमाम हालात वाक़ियात का इलम हुआ, तो उन्होंने हज़रत शराबील किसको सरजनश की। हज़रत खालिद का ये ख्याल था कि अगर दुश्मन से टक्कर लेने की पूरी ताकत ना हो तो बेशक उस वक्त तक इसके मुकाबले से गुरेज़ किया जाए जब तक कि मतलूबा ताकत मयसर ना हो जाए, बजाय इसके कि ताकत ना होने के बावजूद दुश्मन से जंग छेड़ी जाए और उसके नतीजे में शिकस्त खानी पड़े। बहरहाल फिर बाद में हज़रत शराबील हज़रत खालिद बिन वलीद के साथ जंग में शरीक रहे। हज़रत खालिद बिन वलीद ने हज़रत शराबील को मुकदमतुल जैश पर निगरान मुकर किया, यानी फ़ौज का जो अगला हिस्सा था उसका निगरान उन्होंने बनाया, और मेमना और मैसरा दाएँ और बाएँ पर ज़ैद बिन ख़ताब और अबू हुज़ैफ़ा बिन उतबा बिन रबिया को मुकर्रर फरमाया। यमामा की मुहिम से फारग होने के बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के इरशाद के मुताबिक हज़रत शराबील बनू खुदा के बागियों की दर खबर लेने के लिए हज़रत अमर बिन आस से जा मिले। चुनाचे लिखा है कि हज़रत शराबील और हज़रत अमर बिन आस खुदा के मर्तद बागियों पर हमला करने लगे। हज़रत अमर बिन आस ने कबीला साद और बल्ख पर चढ़ाई की और हज़रत शराबील ने कबीला कल्प और उसके ताबे कबाइल पर चढ़ाई की। छठी मुहिम जो है ये हज़रत अमर बिन आस की मर्तद बागियों के ख़िलाफ़ मुहिम थी। हज़रत अबू बकर ने एक झंडा हज़रत अमर बिन आस को दिया था और उनको तीन कबाइल कुज़ा वदिया और हारस के मुकाबले पर जाने का हुक्म दिया था। कुज़ा भी अरब का एक मशहूर कबीला है जो मदीना से 10 मंजिल पर वादी अल-कुरा से आगे मदायन साले के मगरब में आबाद है। हज़रत अमर बिन आस का भी मुख्तारफ ये है कि आपका नाम अमर और कुनीत अब्दुल्ला बिन अब्दुल्ला या अब्बास के नज़दीक अबू मोहम्मद थी। आपके वालिद का नाम आस बिन वायल, आपकी वालदा का नाम नाबिगा बिनत हरमला था। एक रिवायत के मुताबिक आपकी वालदा का असल नाम सलमा था, नाबिगा इनका लकब था। हज़रत अमर बिन आस ने 8 हिजरी में फतह मक्का से 6 माह पहले इस्लाम कबूल किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 8 हिजरी में आपको ओमान का आमिल मुकर्रर फरमाया और आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात तक इसी मनसब पर रहे। इसके बाद आप शाम की फतवाहत में शामिल हुए और हज़रत उमर के दौर खिलाफत में फ़लस्तीन के हाकिम रहे। इनके काम कारनामों में से एक नुमायाँ कारनामा मिस्र की फतह भी है। फतह मिस्र के बाद हज़रत उमर ने इनको मिस्र का हाकम बना दिया। हज़रत उस्मान के दौर खिलाफत में मिस्र की हुकूमत से माजूल हुए और फ़लस्तीन में गोशा नशीनी इख्तियार की। अमीर मुआविया ने आपको दोबारा मिस्र का हाकम बनाया और ताब वक्त वफात आप इसी खिदमत पर मुतय्यन रहे। कहा जाता है कि आपकी वफात 43 हिजरी में हुई, बाज़ के नज़दीक 47 हिजरी में हुई, बाज़ 48 कहते हैं, बाज़ 51 हिजरी में कहते हैं, लेकिन 43 हिजरी में वफात वाला कॉल अमूमन दुरुस्त तस्लीम किया जाता है। हज़रत अमर बिन आस बड़े खुशगुफ्तार और शीरीं बयान खतीब थे, कादरुल कलाम मुदब्बर थे, सियासतदान और सिपहसालार थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्करी मुहिमों में उन पर एतमाद फरमाते थे।
अमर बिन आस, इनके बेटे अब्दुल्ला और उम्मे अब्दुल्ला पर मुश्तमिल ख़ानदान को बेहतरीन घराना करार दिया गया। एक मुसन्नफ़ लिखता है कि हज़रत अबूबकर ने जो 11 अलम तैयार कराए थे, इनमें से एक अलम हज़रत अमर बिन आस के लिए भी था। आपने उन्हें कुज़ा के मुर्तदीन से जंग करने का काम सपुर्द किया, क्योंकि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में भी जंग ज़ातुस्सलासिल में कबीला कुज़ा से डर चुके थे और इस कबीले के तमाम हालात और तमाम रास्तों से बखूबी वाकिफ थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अमर बिन आस को ज़ुलहज्जा 8 हिजरी में ओमान के दो रईसों जैफ़र और अबाद बिन अबाद पिसरान जुलंदे के पास एक तबलीगी ख़त देकर रवाना फरमाया था। ये सफारत नहायत कामयाब रही और अहले ओमान हज़रत अमर बिन आस के हाथ पर इस्लाम ले आए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इज़हार खुशनुदी के तौर पर आपको ओमान ही में ज़कात की वसूली के काम पर मुकर्रर फरमा दिया। आप ओमान ही में मुकीम थे कि आपको हज़रत अबूबकर रज़ियल्लाहु अन्हु के ख़त के ज़रिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात की खबर मिली। आपकी वफ़ात के बाद अरब के बेशतर कबाइल मुर्ताद हो गए। उनकी सरकूबी के लिए हज़रत अबूबकर ने अमर बिन आस को ओमान से तलब फरमाया, तो आप हज़रत अबूबकर के हुक्म की तामील में ओमान से मदीना आ गए। जब फितना इर्तदाद और बगावत के सदबाब के लिए हज़रत अबूबकर ने 11 उमरा मुकर्रर फरमाए थे, तब हज़रत अबूबकर सदीक ने हज़रत शराबील बिन हसना को हुक्म दिया था कि जब जमामा की मुहिम से तुम बख़ैर ख़ूबी फारग हो जाओ तो कबीला कुज़ा का रुख करना और हज़रत अमर बिन आस के साथ होकर कुज़ा के इन बागियों की खबर लेना जो इस्लाम लाने से इनकार करें और उसकी मुखालफत पर कमर बस्ता हूँ। चुनाचे हज़रत अमर बिन आस और हज़रत शराबील दोनों ने मिलकर बनु कुज़ा के बागियों के ख़िलाफ़ कार्रवाई का आगाज़ कर दिया और उन पर छापे मारने लगे। इसकी तफसील में एक मुसन्निफ़ लिखते हैं कि बनु कुज़ा का कुज़ा खुशी से इस्लाम में दाखिल ना हुए थे, बल्कि दीगर कबाइल की तरह उन्होंने भी खौफ के बायस या मालो जा की तमा में इस्लाम कबूल किया था और उनके दिल इस्लाम की मोहब्बत से खाली थे। लिहाजा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद जो ही उन्हें मुसलमानों की कमज़ोरी का एहसास हुआ, उन्होंने ज़कात देने से इनकार कर दिया। बारगाह खिलाफत से हुक्म मिलते ही अमर बिन आस अपने लश्कर के साथ उसी रास्ते से जुज़ाम की जानिब रवाना हुए जिससे पहले गए थे। वहाँ पहुँच कर उन्होंने देखा कि बनु कुज़ा जंग के लिए पूरी तरह तैयार हैं। मुकाबला शुरू हुआ, घुमसान का रन पड़ा। पहले की तरह अब भी कुज़ा को शिकस्त खानी पड़ी और हज़रत अमर बिन आस उनसे ज़कात लेकर और उन्हें दोबारा हल्का बगोश इस्लाम बनाकर मुज़फ़्फ़र मंसूर मदीना वापस आ गए। ये बाकी जो मुहिमात हैं उनका जिक्र इंशाल्लाह आइंदा होगा। Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ اذْكُرُوا اللَّهَ يَذْكُرْكُمْ وَادْعُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ